सो गाइस, ये तो देख रहे हैं ना, तो पहले वाला वीडियो में तो हम एग्जॉस्ट साउंड नहीं सुनाया, तो इस बार हम एग्जॉस्ट साउंड सुनाएगा उसका। तो ये देखो, चलो इनिशियल ऑन करो। तो आइडल स्टार्ट का साउंड है, तो अभी तक वो रेप नहीं किया। चलो एक बार फिर ये देखो, ये तो हम बता देना चाहता है कि ये जो डीवी क्लियर का अभी तक नहीं निकला है, तो डीवी क्लियर के साथ है। बिना डीवी क्लियर का साउंड बताइए कितना खतरनाक होगा। चलो वीडियो देख देखो, एक फुकी का साउंड खतरनाक है, भयंकर। साउंड कैसा लगा है बताओ। ये हमको तो मज़ा आ रहा है साउंड को। चलो बंद कर दो।